जेड लिंक इसकी बिल्कुल खराब हो गई है। जेड लिंक खराब होने की वजह से गाड़ी के अंदर काफी ज्यादा शोर आता है और ये जंप अच्छे तरीके से नहीं लेती। तो स्टीयरिंग रैक के अंदर मसला आ गया, काफी ज्यादा इसका बुश अंदर से वो लूज हो गया। तो इसका बुश अभी हम जो है वो न्यू लगवाएंगे खरादिये से आपके सामने। ये कट बुश दोनों साइडों के जो है वो होंगे चेंज। जब ये कट बुश चेंज होंगे तो गाड़ी के अंदर ये जंपिंग जो होगी वो अच्छे तरीके से वर्क करेगी और गाड़ी का साउंड नीचे से बैड साउंड नहीं आएगा। ये जी शेख साहब आए हैं हमारे पास, ये गाड़ी लेके, ये गाड़ी चेक करवाएं जी जरा। ये गाड़ी का सस्पेंशन का वर्क है। ये जब भी गाड़ी जंप पे लगाते हैं या किसी गांव वाले रोड पे जाते हैं तो इनकी गाड़ी नीचे से आवाज करना शुरू हो जाती है, टूटे रोड पे आवाज करना शुरू हो जाती है। तो इस आवाज की सोल्यूशन के लिए आज हमने जो पार्ट्स खोले हैं वो क्या क्या है और क्या चीजें खराब हैं और क्या चीजें इनमें ठीक है। आज की वीडियो में हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं और कस्टमर से भी पूछेंगे कि आपकी गाड़ी का काम ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा, आगे आपने अलशरीफ ऑटो से काम करवाया, काम सही हुआ कि नहीं हुआ, और जो काम आप करवा रहे हैं वो मैनेज तरीके से हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो सबसे पहले तो गाड़ी के सस्पेंशन के अंदर जो चीजें आ जाती हैं, ज्यादा खराब होने वाली चीजें वो आ जाती हैं जेड लिंक। जेड लिंक का काम होता है कि गाड़ी के सस्पेंशन और शॉक के दरमियान ये लगी होती है और ये इन दोनों के दरमियान वर्क करती है। इसकी दो साइडें होती है, दोनों आपस में इस तरह वर्क कर रही है। जेड लिंक इसकी बिल्कुल खराब हो गई है। जेड लिंक खराब होने की वजह से गाड़ी के अंदर काफी ज्यादा शोर आता है और ये जंप अच्छे तरीके से नहीं लेती। तो जंप को अच्छा करने के लिए और गाड़ी के सस्पेंशन को रोकने के लिए सबसे पहले जो काम आ जाता है वो आ जाता है जेड लिंक का। तो आपको जेड लिंक चेंज करना पड़ेगी। अच्छी क्वालिटी की जेड लिंक लेके लगाएंगे तो आपकी गाड़ी का सस्पेंशन जल्दी खराब नहीं होगा। अगर जेड लिंक सबसे पहले खराब होने वाली चीज है जेड लिंक, अगर तो जेड लिंक खराब हो जाती है तो आप इसकी तरह तवज्जो नहीं करते, तो आपको अपनी गाड़ी के इस तरह स्टीयरिंग रैक खोलना पड़ेगा। ये कस्टमर ने गौर नहीं किया तो इनकी गाड़ी की जेड लिंक पहले खराब हुई, जेड लिंक चेंज नहीं करवाई इन्होंने, तो इन्होंने उसके बाद ये स्टीयरिंग रैक खुलवा लिया। तो स्टीयरिंग रैक के अंदर मसला आ गया, काफी ज्यादा इसका बुश अंदर से वो लूज हो गया। तो इसका बुश अभी हम जो है वो न्यू लगवाएंगे खरादिये से आपके सामने, ये भी वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अंदर स्टीयरिंग रैक के अंदर जो बुश होता है वो अभी चेंज करने के बाद जब हम लगाएंगे तो इसके अंदर से जितनी आवाज आ रही है वो भी खत्म हो जाएगी। ये इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग होता है, इसके साथ ही ये ईपीएस मोटर होती है और ये काफी ज्यादा फॉल्ट आता है इसके ये टॉर्क सेंसर के अंदर। ये सिटी होंडा के अंदर, जीएम के अंदर, रिबाउंड के अंदर जो इलेक्ट्रिक है उनके अंदर ये काफी ज्यादा प्रॉब्लम आती है। तो इसके बाद आ जाते हैं आगे गाड़ी के कट बुश। ये रॉड है, बैलेंस रॉड है, तो इसके साथ ये कट बुश की हालत देखें, बिल्कुल फारिग हुए हैं एक साइड से, तो बिल्कुल ये कट बुश दोनों साइडों के जो है वो होंगे चेंज। जब ये कट बुश चेंज होंगे तो गाड़ी के अंदर ये जंपिंग जो होगी वो अच्छे तरीके से वर्क करेगी और गाड़ी का साउंड नीचे से बैड साउंड नहीं आएगा। इसके बाद आ जाते हैं गाड़ी के बॉल जॉइंट। ज्यादा चीजें खराब होने वाली चीज होती है बॉल जॉइंट। अगर आपकी गाड़ी का बॉल जॉइंट खराब है तो फिर भी आपकी गाड़ी का जंप अच्छा नहीं होगा, आवाज आएगी, ऐसे लगेगा कि जैसे कुछ चीज खुली पड़ी है। तो ये बॉल जॉइंट इस गाड़ी के दिखने में ठीक है, बहरहाल ये है इनके बूट फटे हुए हैं। ये बूट फटने की वजह से ये बॉल जॉइंट जल्दी खराब हो जाएंगे और कस्टमर को 7 से 8 हजार के बॉल जॉइंट भी डालने पड़ेंगे। तो अलशीफ ऑटो पे आने का मकसद आपका ये होता है कि आपकी गाड़ी का काम अच्छा हो, तो काम पे हम कंप्रोमाइज नहीं करते। ये चीजें ये देखिए, बॉल जॉइंट बिल्कुल ठीक है, इसका बूट चेंज करेंगे तो ये बॉल जॉइंट ग्रीस लगा के बेहतरीन चल जाएगा। इसके बाद गाड़ी के आ जाएंगे चिमटा बुश। चिमटा बुश अगर गाड़ी के खराब होंगे तो आपकी गाड़ी के जंप फिर भी ठीक नहीं होगा, गाड़ी झटके लगाएगी। तो ये सारे कामों से सोल्यूशन के लिए आज हम गाड़ी के सस्पेंशन का वर्क करेंगे और आपको चेक करवाएंगे गाड़ी की। ये वीडियो आप मुकम्मल देखिए, इसमें स्टीयरिंग रैक किस तरह रिपेयर होता है और आपके साथ बात। इस कस्टमर के इस मुंह की तरह आपने नहीं जाना, ये वैसे मासूम है, वैसे इसमें ऐसी मासूमियत वाली कोई चीज नहीं। अभी इसकी मासूमियत आपके साथ शेयर करें। जब हम पहुंचते हैं खराद वाली दुकान पे तो क्या नजर आता है जी, इसका ये अंदर जो बुश लगा होता है ना, ये बुश के अंदर प्ले आ गई है, जो कि भी आपको मैं चेक करवाता हूँ। ये लूजिंग आने की वजह क्या होती है, ये गाड़ी पानी से गुजरती रही और गाड़ी पानी से गुजरने की वजह से इसके अंदर ये प्ले आ गई और बुश खराब हो गया। ये रैक चेक करवाएं, इस साइड से चेक करवाएं, ये प्ले आ गई है इसके अंदर, दिखाओ जी उंगली। ये प्ले इसके अंदर नहीं होनी चाहिए, ये प्ले होगी तो आपकी गाड़ी के
स्टेयरिंग रैक से आवाज़ आएगी जो कि आपको नाकाबिले बर्दाश्त होगी। तो अभी स्टेयरिंग रैक को रिपेयर करने के बाद जब हम गाड़ी के अंदर फिटिंग करेंगे तो रैक के अंदर से जो आवाज़ आ रही है वो क्लियर हो जाएगी और आप अपनी गाड़ी के ये सस्पेंशन जो है ना इसको रिपेयर करवा सकते हैं। कोई भी गाड़ी हो, सस्पेंशन अगर रिपेयर होने वाला हो तो वो आप रिपेयर करवा के लगवाएं। ये स्टेयरिंग रैक इस वक्त 90,000 रुपये का है। अभी हम इसको रिपेयर करवाएंगे, रिपेयरिंग करवाने के बाद ये गाड़ी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन कार।